मतलब मुझे ही बोल रहे हैं तो जासुदी छोटा छोटा बालकना माटी अई ने आवश्यकता छे एज प्रकारे આપણા જીવન માં પણ आहार નું એટલું જ મહત્વ છે કે જાસુદી આપણી જે એક છે ફૂડ કી જો આપણી છે આપણી જે કાયા છે એને ચલાવા માટે આપડે આહાર જરૂરી છે અને એના જ માટે આપણ આજ જે પુલ્લની ચર્ચા કરી છે पुण्य नो नाम शू बेनो अन्न पुण्य आहार पुण्य भोजन पुण्य कई पन कहो पन शास्त्रों में इनो वर्णन आयो छे अन्न पुण्य मारवाड़ी में मा एक कहावत छे अन्यो कूदे अन्यो नाचे अन्यो करे धमाल अन्यो कूदे अन्यो नाचे अन्यो करे धमाल नी मले तो पचे ए देवे कमाल अर्थात अगर जब तक इधर अन्न है तब तक व्यक्ति शांति से क्या है बैठा है और जिस दिन उसको जब उसको अगर खाना नहीं मिले तो वो इंसान धमाल नहीं करता है इंसान धमाल नहीं करे छे ए सुख कौन कर, कर करतो छे करे छे ए भूख करे छे अने ए भूख व्यक्ति ने क्या सुधी ले जाए अने केवा तरीके पाप करावे ए बद्दू कोणो कमाल छे अन्न नो कमाल छे मतलब ज्या सुधी अपना पेट में अन्न सुधी व्यक्ति शांति बैठेलो अगर अन्न या अन्न भूख तो व्यक्ति चे, अलग अलग तरह के पाप करता है जैसे फूल और पौधे जो है उन्हें भी अगर शाखाएं अन्न अगर प्रसारित नहीं करेगी तो वे शाखाएं भी आगे नहीं बढ़ेगी जैसे अन्न केवल आपका भू आपको भोजन की भूख ही नहीं मिटाता है अभी तो आपके शरीर को बनाने के लिए भी अन्न का सबसे बड़ा योगदान है अगर अपने को अन्न ही नहीं मिलेगा तो शरीर बनना शरीर की भूख तो जाने दो शरीर बढ़ना भी क्या हो जाएगा बंद हो जाएगा उसी उसकी जो शक्ति है वो भी क्या हो जाएगी क्षीण हो जाएगी खत्म हो जाएगी इतना अन्न का क्या है महत्व है आपने जा सुधी कोई दिवस भोजन झूठो ना के त्या सुधी ए बात अपने शु करवी जुए याद करवी जुए कि ज्या प्रमाण एक मशीन छे एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन कोई पन मोटर ले लो पंखा ले लो कोई पन ले लो एने पन अन्ननी जरूरत छे के भी माटे कि अगर ए, एक एक जे मशीन छे या तमारी जे मोटरसाइकिल छे एना बन, आपने भाई लोग छे, करे छे, एक ग्रीस नो उपयोग करे छे, एक तेल नो, अलग तरह करे छे, सुधी एना, एने गंज नहीं ऊपर एक, एक, एक प्रोटेक्ट या फिर उसको क्या मिलती है उसकी शक्ति मिलती है तब जाके मशीन भी अच्छे से चलती है मतलब वो एक निर्जीव वस्तु है पर उसे भी अन्न की क्या है उसे भी जरूरत है उसे भी ग्रीस की जरूरत है नहीं तो वो जाम हो जाएगा ठप हो जाएगा वो एक कदम भी चलेगा होता है आपके साथ कभी अगर आप घूमने गए हो और अचानक गाड़ी बंद पड़ गई आपने मैकेनिक को बुलाया और पूछा कि भाई सू तकलीफ छे तो ये कहे छे कि कई तकलीफ ज्यादा ना थी पण इनो जे ग्रीस छे ए सू थई गयो छे एक खत्म थई गीलो छे एने ग्रीस नी ભૂખ છે વિદ્યાર્થીના માટે જરૂરી છે ડાલીઓ માટે પણ આહાર જરૂરી છે મનુષ્યને પણ આહાર જરૂર છે અચેતન વસ્તુ છે એના માટે પણ શું જરૂરી છે આહાર જરૂરી છે હજી આપણ જે ચર્ચા કરે છે પચીસ બોલ માં એકેન્દ્રીય બે ઇન્દ્રીય ચૌરેન્દ્રિય અને પંચેન્દ્રિય

आएगी क्या नहीं तो उसे भी अल्लाह की क्या है उसे भी खपत है उसे भी जरूरत है कि जब तक अगर उसे मतलब एक हम पंचेंद्रिय है हमें तो अन्न की जरूरत है ही परंतु एकेंद्रिय बेंद्रिय तेंद्रिय चौरेन्द्रिय पंचेंद्रिय पृथ्वी का है अब का है देव का है वायु का है एने बद्धा ने पन अन्न सूचे एने એને પણ અન્ન નથી મળે તો એની ઊર્જા સુ થઈ જશે ક્ષીણ થઈ જશે એ સુપ્ત થઈ જશે એની જે એનર્જી છે એ નષ્ટ થઈ જશે એટલા માટે અન્નનું શું કરવું જોઈએ આપણા શરીરના શરીરને પણ અગર અન્ન આપણે જે આપણો જે તેજસ શરીર છે એને પણ પાંચ પ્રકારના શરીર પરમાત્મા પચીસ બોલમાં કહેલો છે આપણે જોઈ અભ્યાસ કરેલું છે એને બધું જ કઈ એનું સ્વાધ્યાય કરેલું છે કે પચીસ બોલમાં સાતવે બોલે શરીર બાજ એનામાં ઔદારિક શરીર વૈક્રિય શરીર આહારક શરીર તેજસ શરીર અને કાર્બન શરીર તો એ જે શરીર સુધી ગર્ભમાં પ્રવેશ કરે છે અને આપણે જે સંજ્ઞા છે આહાર સંજ્ઞા ભય સંજ્ઞા મેથુન સંજ્ઞા પરિગ્રહ સંજ્ઞા એના પર અગર ઇમા ઇમારત ખડી કરવું જોઈએ તો એને પણ નીવ ના માટે આહાર સંગ્યાની અધિકતર આવશ્યકતા છે મતલબ અગર આહાર સંગ્યા ન થી થતી તો આપણો શરીર પ્રોપર તૈયાર થવાનું નથી અર્થાત કેટલી બારીકાઈને આહારનું શું છે બંધુઓ આહારનું એટલું મહત્વ છે કે તમે કોઈ પણ ફિલ્ડમાં લે લો એના પર તમને આહારની શું છે આવશ્યકતા છે પહેલા જમાનામાં તો બધ જ એવા મહાપુરુષ હતા कि करता हता, आहर शाला नो निर्माण करता हता। आहर शाला ने प्रेरणा देता हता। जा सुधी बारिश पड़े छे वर्षा काल चालू छे अनाज सवारे पर साढ़े चार से पांच बजे तक इतनी भयंकर बारिश हो रही थी कि ऐसा लग रहा था कि आज प्रवचन का भी बहुत बहुत तेज स्पीड बहुत मतलब अधिकतर बारिश हो रही थी बहुत ज्यादा आवाज भी इतना हो रहा था तो ऐसी बारिश होती है वर्षा की तो क्या था भी तमने अन्ना नी बारिश जोई छे कि आज अन्ना नी बारिश थी छे रोटली शाक वधु अचार कई फाफड़ा खमण ढोकला एवी कई बारिश एटले ज प्रकारे परमात्मा अन्न ने पहले राखेलो छे कि अन्न जे छे ना એને બનાવાની જરૂરત છે પાણી પડતા હે મહેનત કરવી જોઈએ ત્યાં સુધી આપણે શું મળે છે અન્ન મળે છે અન્ન કઈ એ તમે અગર જમીન પણ તમને ખોદી તો તમે દસ મીટર સો મીટર પાંચસો મીટર પણ તમે ગયા तो तमने पानी से, पन केम रश्मि भाई कोई दिवस तमने रोटी अंदर से, तो ए, ए तो हुई है, मर रश्मी भाई बोल रहे है, भाई मेहनत से बनाना पड़ेगा मेरी सेठानी पतली पतले क्या बनाती है मेरी सेठा ने पतले बतले क्या बनाती है थेपले बनाती है ढोकले बनाती है और पापड़े बनाती है ये सब बनाना पड़ता है बारिश पानी की बारिश होती है परंतु अन्न ने शू करव पड़से मेहनत बनाव पड़से आप्यक्रमरिंग वगैरह बी आलिशान शादिया एना, एना एना तमे, तमे, आँखों से जोता था जो, मतलब कभी देखा होगा आप लोगों ने कि वहाँ पर एक डस्टबीन रखा होता है और उसमें ढेर सारा अन्न क्या हो जाता है डैश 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 आप समझ ही गए हो उतना ही लो थाली में व्यर्थ न जाए तो एटे अन्न की शू है बंधुओं जरूरत है यहाँ पर एक बहुत ही सुंदर डरना नहीं किसी के पे पेरों के नाप से डरना नहीं किसी के भी पेरों के नाप से आखिर में पुण्य जीत जाएगा पाप से गीता में कृष्ण ने कहा अर्जुन है बस यही पहली लड़ाई जीतनी है अपने आप से अर्थात लड़ाई जो बाहर की नहीं है लड़ाई भीतर की है और लड़ाई अगर जीतनी है अगर पापों को अगर हराना है और अगर पुण्य को अगर जीताना है तो हमें हमारे जीवन में अपना जीवन में આપણે ઉપયોગ લગાવજોએ કે કોઈક દિવસ હું એવી તરહ અન્નનો સુનતી કરતું અપમાન હું નતી કરતું કારણ કે અગર આપણે અગર અન્નનો અપમાન કરીએ તો આપણે અગર કોઈ દિવસ ન્યૂઝપેપર ટીવી માં અગર જોય છે કે જા સુધી અત્યારે પણ 2016 17 માં महाराष्ट्र में अकाल आलू थू त्यादी पेपर म लिखी ने आलुत अलका जहर खाई ने शू कर दीदू अपनी जीवन लीला खत्म कर दी थी केवल मात्र अन्न के कारण कई ऐसे किसान है कि जिनके खेती में अन्न नहीं आया और वो सोचने लगे कि अब क्या होगा ऐसा सोचकर उन्होंने आत्महत्या का क्या किया है મહારાષ્ટ્રમાં પૂનામાંથી એ બધા કલેક્ટર વગેરે બડી બડી પોસ્ટ ટીચર ડોક્ટર વકીલ એ બળે બડી પોસ્ટ પર થઈ ગયેલા છે એ વ્યક્તિનું નામ છે મુથાજી શું નામ છે મુથાજી એને મુથાજી આ પચર પચાસ સાલ પહેલે એક સંસ્થા ખોલી છે એનું નામ છે બીજીએસ ભારતીય જૈન બીજીય વાઘોલીમાં સંસ્થા છે અને પચાસ વર્ષોથી પણ અધિક એને થઈ ગયેલા છે અને એ એ જે વ્યક્તિ છે એનો એક જ સંકલ્પ છે કે જે લોકો આપણે દુષ્કાળના સમયમાં આત્મહત્યા કરે છે પણ એના આત્મહત્યા કર્યા પછી એનો એનો સંતાનનો શું એને સંતાન એ સંતાન તો શું થઈ જશે અનાથ થઈ જશે એને સંતાનોને એ અત્યા બીજીએસ માં લઈ આવે ઓર એનો બાળવાડી થી કોલેજ નો સુધી એનું এড્યુકેશન પૂરું કમ્પ્લીટ કરે છે એવા આપણા જૈન લોકો છે કે એ કેવલ ઓર કેવલ અકાલ માં જે લોક પીડિત થઈ ગયા છે એને મદદ કરે છે જ્યાં સુધી અકાલ આવે છે ત્યાં સુધી મણક તો મરી જાય છે આત્મહત્યા વગેરે એ પણ મોતનો શું બને છે ગ્રાસ બને છે મોતનો ઘાસ બને છે એને પણ આપણી જીવન લીલા શું કરવું પડે છે સમાપ્ત કરી દેવું પડે છે કેવલ માત્ર અન્ન કે કારણ ऐसे अन्न का हमें क्या करना चाहिए आदर करना चाहिए और हमें हमेशा उसका जैसे बाजार में तो अगर हम खरीदने जाते हैं तो हमें अन्न मिल जाता है पर आपने आया टोलीगंज में एबा बहुत कम <coughs> एबा बहुत कम सेठ जी हसे कि एना पासै गुजरात में जमीन हसे मतलब अत्यारे जो युद्ध थवानो छे अगर बीस पच्चीस पचास साल के बाद अगर कुछ युद्ध होगा तो वो युद्ध किसी मिसाइलों के लिए प्रॉपर्टी के लिए धन के लिए नहीं होगा केवल युद्ध होगा अन्न और पानी के लिए तो बदा एवा लोग छे, तो जमीन जायदाद छे पर अगर जिनके पास नहीं है उनको अगर पैसे होंगे तो ही उनको क्या मिलेगा क्या मिलेगा उन्हें अन्न मिलेगा अथवा उन उनके पास में दूसरा कोई उपाय नहीं है तो इसलिए खेती बाड़ी अगर है तो उन्हें अन्न मिलेगा और नहीं तो फिर उन्हें पैसों की सख्त जरूरत है वो पैसे कमाएंगे अगर उनके पास चार पैसे होंगे तो वो अन्न खरीद के क्या कर सकते हैं अपने उधर निर्वाह कर सकते हैं और बद्दा बद्दा जे लोगों अपने जीवन में चार प्रकार शु करे पुण्य नो बंद करे छे, ए, अन्न पुण्य छे ए व्यक्ति तीन प्रकार से अन्न का उपयोग करता है या अन्न अपने जीवन में पुण्य लाता है वो तीन प्रकार कौन से है पुण्य करता है जहाँ तमे, तमे हसी तुम्हें व्यक्ति तीन प्रकार से पुण्य करता है प्रथम करुणा से प्रेरित अर्थात अपने जो गुरु महाराज छे अपने जो संत महात्मा छे अपने जो स्वामी मुनिराज छे ये मुनिरा छे, तमने बदाज धर्म की बातें कहे छे कि धर्म की शिक्षा होगी जिस घर में प्रभु के नाम की पुण्यवानी बढ़नी देखो बाहा दिन रात की अर्थात एवा भजन गाई गाई ने तुम्हारी हृदय न अंदर बसेली करुणा ए करे छे बाहर लाए छे ए जासुदी ए प्रगट थाय छे त्या व्यक्ति कहे छे कि हो एक व्यक्ति ने जिमने को ये करूंगा मैं आज हमारे यहाँ पे रविवार को खाना होता है उसमें अपने बच्चे हैप्पी बर्थडे को बाहर ना कर मैं हैप्पी बर्थडे टोलीगंज स्थानक की जो सुंदर व्यवस्था है रविवार की उसमें थोड़ा छोटा मोटा अनुदान देकर खिचड़ी या छास या मिठाई का जो भी है वो लाभ लूंगा तो व्यक्ति संतों के कारण जिनवानी से प्रेरित होकर करुणावश क्या करता है दान देता है और दूसरा जो व्यक्ति है वो केवल अपने पुण्य के लिए कि मार, मारी जो મારે જે લોકિક પુણ્ય છે અને એના એનો એક મનમાં એક ઉદ્દેશ છે કે મારો જો આગલો જણમ છે એ મને કેવી રીતે મળશે સરસ રીતે મળશે મેં અગર અભી દઉંગા તો મુજબ કલ ક્યાં હો संत महात्मा भी आपको कहते हैं कि आप जो भी कुछ अच्छा काम कर रहे हो सामयिक कर रहे हो ये इस जन्म की नहीं आपकी अगले जन्म की पुण्याई का क्या कर रहे हो बंध कर रहे हो आप पुण्यवानी बांध रहे हो तो और दूसरा जो व्यक्ति होता है वो क्या सोचता है कि पूर्व जन्म की पुण्याई के लिए इस जन्म में मैं किसी को अगर मेरे पास दस रुपए है कुछ पैसे है तो मैं क्या करूँ खाना खिलाऊ और एक तीसरा व्यक्ति वो होता है वो इसलिए पुण्य करता है इसलिए अन्न दान करता है कि मेरे पास चार पैसे हैं और मैं समाज का प्रतिष्ठित व्यक्ति हूँ देखो मेरे पास चार पैसे हैं, ये सोच कर करना मतलब पहला व्यक्ति जो है वो हृदय की थोड़ी सी मतलब जैसे जैसे थोड़ा सा योग बनता है और व्यक्ति घबराहट हो जाती है पसीना आ जाता है और थोड़े से हवा से उसे क्या मिलता है खुशी मिलती है एक थोड़े से हिलाने से या थोड़े से झकझोरने से हृदय के भीतर छुपी हुई करुणा क्या हो जाती है बाहर आती है और व्यक्ति पुण्य का काम करता है दूसरा डर के कारण कि अगले जन्म में क्या ना मिले जैसे आप लोगों ने देखा होगा अभी अभी प्रद्यूशन के बाद में श्राद्ध पक्ष आएगा और श्राद्ध पक्ष में बहुत सारे लोग ऐसे होंगे कि वो पंडितों को ब्राह्मणों को खाना खिलाएंगे क्या सोच के खाना खिलाएंगे कि जो हमारे पूर्वज है उनको शांति मिले या वो हमें तकलीफ ना दे मतलब वो जो चले गए हैं वो फिर से घर में, फिर से से घर घर में में ना आए या फिर से हमें त्रास ना दे उनकी मतलब हमें उनकी शांति के लिए हम डर के कारण क्या करते हैं दान धर्म करते हैं और जो तीसरा व्यक्ति है जो एकदम लो क्वालिटी का है वो ये वाला पुण्य है कि मैं दिखाना चाहता हूँ कि मैं कितना बड़ा अब्जोपति हूँ या मैं कितना बड़ा सेठ हूँ पर शमन भगवान महावीर स्वामी फरमाए छे कि ये जे तीनों कारण छे एना पर जो प्रथम कारण छे एवी रीते ज आपणे शुं करवुं धर्म ध्यान करवो जो कि थोड़ी सी हवा थोड़ा सा हवा आने से पसीना सूख जाता है तो थोड़ा सा झकझोर देने से हृदय ना अंदर बेसिली करुणा वापिस आ जाए आपने आप जाए अश्रु अश्रु निकले एक बार मैंने आपको भजन में भी कहा था hmm. आज दुखी को ठुकराता है दि कारे तक को भूल चुका है आज मनुज श्री राम कृष्ण महावीर को राम कृष्ण महावीर को कभी जटायु के जल धोकर तो नटवर हर्षित होते थे दीन हीन दुखियों के नयन नयन अश्रु से धोते हैं आज दुखी को ठुकराता है आज दुखी को ठुकराता है धिकारे तकदीर को भूल चुका है आज मनुज श्री राम कृष्ण महावीर को राम कृष्ण महावीर को एटले परमात्मा शु कहेलू कि लौकिक कामना

और हाँ शांतिनाथ भगवान का रोज सुबह में कम से कम तीन बार पांच बार ग्यारह बार जाप करना चाहिए आप गृहस्थी हो इसलिए आपको पते की बात बता रही हूं, क्योंकि शांतिनाथ भगवान एक ऐसा व्यक्ति है चौबीस तीर्थंकरों में क्योंकि जिनका परिवार बहुत बड़ा था गंधर्व परिवार भी बहुत बड़ा था संसार पक्षीय परिवार भी बहुत बड़ा था और उनका नाम लेने मात्र से शांति का क्या होता है एहसास होता है शांति मिलती है घर में से कलह दूर जाता है ऐसे पवित्र पावन श्री शांतिनाथ भगवान का रोज सुबह कम से कम पांच बार तो भी क्या लेना चाहिए नाम लेना चाहिए क्योंकि हर गृहस्थी चाहता है कि मेरा परिवार बहुत बढ़े फले फूले और बहुत सारा मेरा परिवार हो साथ में घर में आनंद का वातावरण हो शांति का वातावरण हो तो किसका नाम लेना चाहिए शांतिनाथ भगवान नु नाम लेव जो तो शांतिनाथ भगवान नो एक प्रसंग याद आए कि स्वर्ग लोक में चर्चा चलती थी कि एक व्यक्ति छे मेघनाथ नाम जो राजा छे एनी करुणा नो बहुत बखान चालतु हतु अने ऐसा होता है कि जब भी कभी अगर मैं जयेश भाव का रोज नाम लू तो बाकी लोगों को क्या लगेगा क्या लगेगा मारा सा इनका ही नाम लेते हैं महाराजा को तो बस यही दिखते हैं महाराषा को तो बस ज्योस्ना बाई का ही नाम याद है या फिर मामी का ही नाम याद है होता है ना ऐसा ईर्शा होता है ना मुझे भी होता है अगर कोई मेरे बारे में अगर अगर मे, मेरे सामने अगर मेरी इनका नाम ले तो मुझे भी लगता है क्यों भाई मेरा नाम क्यों नहीं लिया मेरा भी नाम लो है ना सब देखो पुदगल का शरीर है सबके हृदय में छोटे मोटे भाव आते जाते रहते हैं मैं भी कोई मानव महामानव नहीं हूँ મહામાનવ બનની કી યાત્રા ચલ રહી હે તો જસુધી ઇન્દ્રલોક ના દરબાર દરબાર માં મેગનત રાજા ની બઢાઈ ચાલતી હતી ત્યાં સુધી દો ઇન્દ્ર જે હતા દેજ દો દેવતા હતા ઇજ દેવતા ને સુ થઈ ગઈ ઈર્ષા થઈ ગઈ એવું કેવું થઈ શકે એક માનવ ના માનવ ના અંદર એટલી કરુણા કેવી રીતે થઈ શકે એ તો તમે શું કરો છો તમે ગપ મારો છો તમે જૂઠ બોલો છો હું અત્યારે જઈને એની શું કરી લઉં परीक्षा લેલું અને આપણા આપણે બધા જ સંસારમાં દેખો દેખાવામાં મળે છે કે અગર કોઈ દુખી છે તો ઉસકી ઉસકો કોઈ સહારો દેલે ભલે કોઈ નહી આતા હે પર પરીક્ષા લેને સબ સડજી સબ પહોંચ જાતે હે પરીક્ષા લેને સબ બરાબર સબ સહહકાર બન જાતે હે ગુનેગર કોઈ નહી બનતા પરીક્ષા લેલે તો એવિજ રીતે એ પક્ષી જે છે એ જે દેવતા છે

वधारे जोवा मासू करे मरे बाकी जगह तो नहीं मिलता है देखने को पर कलकत्ता में अभी हम जब ऊपर जाते हैं तो कई बार बाज पक्षी से बड़े बड़े उसके पंख होते हैं वो पक्षी आके बैठ गया और वो कहने लगा कि ये शिकार किसका है मेरा है मेरी भूख है ये और मुझे भूख लगी है और तुम मेरी भूख को क्या कर दो मुझे दे दो तुम इसको शरणार्थी नहीं बना सकते हो मेघरथ राजा कहे छे ये मारो शरणार्थी छे ये मारा चरण आवेलो छे एने कोई रीते तमने सोपवानो नथी एना बदल तमने शु जोए हुं तमने आपिस पण ए जे पक्षी छे एने हुं नथी आप बात हुई स्टोरी सबको पता है मेघनाथ राजा अपने मांडी का क्या निकालते हैं अपनी जंगा का मांस निकालते हैं और तराजू में तोलते हैं पूरी जंगा खाली हो जाती है पर जो बाज है और जो कबूतर के जितना मास है वो ऊपर होने को तैयार नहीं कारण कि वो सब क्या थी देव की माया थी देव परीक्षा लेने आए थे परन्तु राजा भी हारा नहीं मास निकाल रहा है निकाल रहा है कंटिन्यू निकाल रहा है इतनी भयानक वेदना हो रही थी परंतु करुणा के आगे वेदना भी क्या हो गई कम लगने लगी और करुणा ज्यादा बढ़ गई ऐसी करुणा करते करते किसी जीव की भूख मिटाते मिटाते अचानक उस राजा ने बातों ही बातों ही में ऐसे कार्य में कौन से कर्म बांध लिए बताओ टोलीगंज वालों तीर्थंकर गोत्र न सु बांधी लीदा कर्म बांधी लीदा बात क्या चल रही है उसका महत्व नहीं है परंतु हृदय में करुणा रखने के कारण मन में संतोष रखने के कारण धर्म पर डिगे रहने के कारण किसी की भूख मिटाने की प्यास के कारण, आज मेगरत राजा शांतिनाथ शांतिनाथ बनवानी जी यात्रा एक शु कर बंद करके अन्न पुण्य की चर्चा कल भी चलेगी अपने जीवन में अपने વિચાર કરવું જોઈએ ઉતના હિલો થાલી મેં વ્યર્થ ના જાય નાલી મેં આપણે પુણ્ય નો વધારે શ્લોક કરવાનો છે વધારે પુણ્ય વધાવવાનું છે પણ એના માટે આપણે શું કરવું જોઈએ કરુણાને સ્થાન દેવું જોઈએ આપણે જીવનમાં એક એક સંકલ્પ કરવો જોઈએ કે કમ સે કમ એક છોટી કીડી હૈ મકોડી હે કીડી કો કોઈ મેં ક્યાં કરુંગા

भावे जगिना भावे धानिया निय भावे मनिया हावे भिना